Hi guys, wish you a very, very good morning. This is me, Ash Joshi, and you are watching me on the channel of TYS. So here it is 31st May, the last day of lockdown 4. And here we are going to discuss the Hindu's news analysis. And it's Sunday today, so we don't have editorials, so we can't say that it is an editorial analysis. We are going to take all the important news that are related for your exam, or I can say that are important for your exams. Okay, so let's have a look towards it. The first news is government eases a slew of restrictions. Malls, religious places to open. Let me know you that lockdown 4 is going to be completed, and now we are going to start our normal time. Here it is a new session that could be started by government, and here it is unlock 1.0. what it is basically, it is presented by the Ministry of Home Affairs, and here on Saturday a new guidelines have been released that is known as unlock 1.0, that allows the opening of malls, restaurant and religious places in all those areas except the containment zones from 8th June. So let me know you, from 1st June, no more red and green, orange zones will be available. Only containment zones will be there. Okay, no more permit system for interstate government interstate movements on vehicles. If you are going from one state to another one, then you don't have to go for any permission or pass or whatever. Okay, no restrictions on movement within the and outside the state. If you are going outside your state, if you are going moving outside your state, then you don't have to go through any restrictions or something else. Okay, and after this is the schedule of 1st June onwards. Okay, but now let's have a look towards what is going to be changed after 8th June. Okay, so from 8th June, malls, restaurants and religious places to open in all areas except containment zones. Okay, and in July, a decision will be made whether to reopen schools and other educational institutions. So here from June, we can say there will be no decision or no actions regarding schools and colleges or educational institutes at all. So this decision will be taken in July. Okay, so and this will be the decision that will be taken in July, but here as of now there will be no any relaxation, or I can say no any action towards schools or educational institutes. Okay, and what are the things that are not allowed? Bars, gymnasiums and entertainment parks other than cinema halls, metro rails and international air travels. These will be not allowed by these days. Okay, and advisory in place, that is night curfew for all non-essential activities to continue from 9 p.m. to 5 a.m. From 9 p.m. to 5 a.m. there will be no any type of activities. Okay, and night curfew will be done, and all essential activity other than essential activities, you can't go anywhere. Okay, and along with that, face mask and social distancing are mandatory. You have to carry face mask in any condition. Okay, if you are working in some industry, if you are a government official, if you are anything, okay, then you have to wear face mask. Without face mask, you can't even put or I can say you can't put a step out of your house. Okay, and work from home preferable. The process of work from home will be preferable. So let me explain you in Hindi, because there are so many Hindi medium students, so let's start in Hindi. Basically हुआ ये है कि lockdown 4 over होने वाला है, उसी के चलते Ministry of Home Affairs ने Saturday को एक नई guideline जारी की गई है, जिसका नाम दिया है unlock 1.0. कैसे काम करेगा ये? इसके तहत 1 जून से जो है कोई green zone या red zones नहीं रहेंगे, और ये जो है दो ही एरियाज होंगे,
एक तो होगा विदाउट लॉकडाउन्स और विदाउट कर्फ्यूज और विदाउट एनी रेस्ट्रिक्शन, और दूसरा होगा कंटेनमेंट जोन्स। ओके, तो कंटेनमेंट जोन्स तो हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, 13 सिटीज़ हैं जो हमने डिस्कस की थी कल कि कौन कौन सी सिटीज़ उसके अंदर आएगी इस कंटेनमेंट जोन के अंदर। इस कंटेनमेंट जोन के अंदर आने वाली 13 सिटीज़ के अलावा बाकी सभी क्षेत्रों में जो है ये मूवमेंट, इंटर स्टेट मूवमेंट्स भी स्टार्ट हो जाएंगे, व्हीकल्स भी स्टार्ट हो जाएंगे, कोई परमिशन की रिक्वायरमेंट नहीं है एक राज्य से दूसरे राज्य में जाने के लिए, ठीक है। एंड कोई भी रेस्ट्रिक्शन नहीं है अगर आप स्टेट के बाहर मूव कर रहे हैं तो, ठीक है। उसके अलावा 8 जून से मॉल्स, रेस्टोरेंट और रिलीजियस प्लेसेस भी ओपन हो जाएंगे, लेकिन उन 13 कंटेनमेंट सिटीज़ जो हैं, हम कह सकते हैं 13 कंटेनमेंट जोन्स जो है उन सिटीज़ को छोड़ के बाकी सारी जगहों पर ये सारी एक्टिविटीज़ होगी। ओके, एंड अनलॉक भी होगा, हम कह सकते हैं लॉकडाउन क्लोज हो जाएगा ये 1 जून से, और 8 जून से जो है मॉल्स, रेस्टोरेंट्स और रिलीजियस प्लेसेस भी ओपन हो जाएंगे। एंड जुलाई के अंदर ये डिसीजन लिया जाएगा कि स्कूल्स और कॉलेजेस या एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स जितने भी हैं उन्हें ओपन करना है या नहीं। अब ये सारी चीज़ें कहाँ होगी, जहाँ कंटेनमेंट जोन नहीं है। अब कंटेनमेंट जोन कहाँ नहीं है हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, इसके अंदर 13 सिटीज़ को डाला गया है, ठीक है। सो क्या क्या चीज़ें अलाउड नहीं है इन एनी कंडीशन, चाहे अनलॉक 1.0 भी है तो भी क्या चीज़ें अलाउ नहीं हैं, बार्स, जिमनेजियम्स, एंटरटेनमेंट पार्क्स, सिनेमा हॉल्स, मेट्रो रेल्स एंड इंटरनेशनल एयर ट्रेवल, ये सारी चीज़ें जो है अभी भी अलाउड नहीं होगी जब तक गवर्नमेंट के नेक्स्ट फर्दर ऑर्डर्स नहीं आ जाते, ठीक है। और सभी जगहों पर 9 से लेकर सुबह की 5 बजे तक बिल्कुल कर्फ्यू रहेगा, नाइट कर्फ्यू रहेगा। सिर्फ एसेंशियल सर्विसेज जो है, इंपॉर्टेंट सर्विसेज, एसेंशियल सर्विसेज, उसी के लिए आप बाहर जा सकते हैं, अदरवाइज़ आप बाहर कोई एक्टिविटीज़ नहीं होनी चाहिए। ओके, देन नेक्स्ट इज़ आप कहीं पर भी जा रहे हैं, चाहे आप घर से बाहर कहीं पर भी, चाहे वर्क प्लेस पर जा रहे हैं, मार्केट जा रहे हैं, कहीं पर भी जा रहे हैं, यू हैव टू वेयर फेस मास्क एंड यू हैव टू फॉलो द नॉर्म्स ऑफ सोशल डिस्टेंसिंग। ओके, एंड हेयर इन दिस प्रोसीजर वर्क फ्रॉम होम विल बी प्रेफरेबल। सो ये सारा जो है डिटेल्स हैं जो कि अनलॉक 1.0 के तहत मेंटेन की जाएगी। एंड ये जो गाइडलाइंस या ये जो इंफॉर्मेशन इशू की गई है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स द्वारा की गई है, ठीक है। एंड लेट्स सी कितना पॉजिटिव साइंस लेकर आता है, कितनी पॉजिटिविटी क्रिएट करता है ये। तो ऑब्वियसली वी वर वेटिंग फॉर दिस, कुछ एक्टिविटीज़ की वेट कर रहे थे हम और वो स्टार्ट हो गई है, बट हेयर इट इज़ अ फैक्ट दैट कुछ सिटीज़ हैं, 13 सिटीज़ जहाँ पे ये सारी चीज़ें नहीं होगी, क्योंकि वहाँ पे डेली बेसिस पर जो है केसेस बढ़ते चले जा रहे हैं, नंबर ऑफ केसेस जो है डबल ट्रिपल होते चले जा रहे हैं। जैसे हमारे यहाँ, आई एम लिविंग इन राजस्थान, तो राजस्थान में भी यही चीज़ है कि जयपुर, जोधपुर जैसी जो सिटीज़ हैं यहाँ पे मैक्सिमम लेवल ऑफ केसेस बढ़ते चले जा रहे हैं, मैक्सिमम नंबर ऑफ केसेस हर डे पर डे सामने आ रहे हैं, है ना। सो लेट्स सी क्या पॉसिबिलिटीज़ क्रिएट होती है आगे, कितना जो है कंटेनमेंट जोन को ओपन नहीं करने का डिसीजन किस हद तक पॉजिटिव साइंस लेकर आता है और कैसे वर्क करता है, ठीक है। सो द नेक्स्ट न्यूज़ इज़ LAC स्टैंड ऑफ विल बी रिजॉल्व्ड थ्रू डिप्लोमेसी, इट इज़ सेड बाय राजनाथ। सो हेयर द राजनाथ सिंह, दैट इज़ द डिफेंस मिनिस्टर, ही वॉन्ट्स टू से दैट हमें अभी एट प्रेजेंट जो रिलेशंस हैं हमारे नेबरिंग स्टेट्स और नेबरिंग कंट्रीज के साथ में, हमें उन्हें डिप्लोमेसी के साथ सॉल्व करना होगा। या दिस बेसिकली इन्होंने ये कहा है LAC से रिलेटेड जो डिस्प्यूट चल रहा है चाइना और इंडिया के बीच में, उसके बारे में उन्होंने ये कहा है, डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने ये कहा है कि ये जो इशू है LAC से रिलेटेड, दैट इज़ लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, ये जो इशू है इसे हम बिल्कुल डिप्लोमेसी के साथ सॉल्व करेंगे, बिकॉज हमारे रिलेशंस नेबरिंग जो नेबर्स हैं, नेबरिंग कंट्रीज़ हैं, उनके साथ में अच्छे होने चाहिए, बुरे नहीं होने चाहिए, इसलिए हम एग्रेसिवनेस के साथ या बहुत इमीडिएट एक्शंस के साथ में पैनिक होकर कोई डिसीज़न नहीं लेंगे, हम इसके ऊपर बिल्कुल डिप्लोमेसी के साथ बिहेव करते हुए बहुत अच्छे से इस मैटर को सॉल्व करेंगे, जिससे कि हम भी लॉस में ना रहें और वो भी जो है नेबरिंग स्टेट के, नेबरिंग कंट्रीज़ के साथ में, आई मीन चाइना के साथ में हमारे रिलेशंस भी जो है ख़राब ना हो,
ठीक है, ऐसा कहा गया है डिफेंस मिनिस्टर द्वारा। आई टोल्ड हिम दैट इज मार्क एस्पर की बात कही है उन्होंने कि इंडिया एंड चाइना ऑलरेडी हैड अ मैकेनिज्म दैट इफ देयर इज एनी प्रॉब्लम बिटवीन टू कंट्रीज इट इज रिजॉल्व्ड बाय मिलिट्री एंड डिप्लोमेटिक डायलॉग्स। ऐसी ये जो कहना है, ये राजनाथ सिंह जो कि डिफेंस मिनिस्टर है उनका कहना है। अकॉर्डिंग टू हिम इंडिया और चाइना के बीच में ऑलरेडी ऐसा मैकेनिज्म है हमारे पास में जिसे कि हम प्रॉब्लम सॉल्व, दोनों कंट्रीज़ के बीच कोई भी प्रॉब्लम है तो उसे सॉल्व करने के लिए डिप्लोमेसी के साथ में या मिलिट्री के साथ में उस चीज़ को हम सॉल्व कर सकते हैं। दैट मैकेनिज्म इज़ इन प्लेस एंड द डायलॉग इज़ ऑन। ओके, और ये जो डिप्लोमेसी है, ये जो मैकेनिज्म है डिप्लोमेसी का और मैटर सॉल्विंग का, उस जो है डिप्लोमेसी को या उस मैकेनिज्म को हम यूज़ कर रहे हैं ऑलरेडी, और कई सारी वार्तालाप भी दोनों देशों के बीच में चल रही है। तो उम्मीद करते हैं ये मैटर जल्द ही सॉल्व हो जाए। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैटर के स्टार्ट होते से ही कुछ ही दिनों बाद, अभी जब अपने पीक पर था ये मैटर, उस समय ट्रंप ने ये ऑफ़र किया था कि मैं मीडिएट करने को रेडी हैं, हम लोग, यूएसए इज़ विलिंग टू मीडिएट बिटवीन बोथ दीज कंट्रीज़। बट हेयर हम लोगों ने इस मैटर को जो है यूएस के इंटरफेरेंस से दूर रखा जिससे कि चाइना के साथ हमारे रिलेशनशिप्स और ना बिगड़े। ओके, सो इस तरह के डिसीजंस जो है डेफिनेटली जो है यूएस का इस बारे में बात करना और मीडिएट करने की बात को करना हमारे लिए डेफिनेटली एक अच्छा संकेत है यूएस और भारत के रिश्ते को लेकर। बट एट प्रेजेंट यदि हम उनका मीडिएशंस ले लेते, उनको मीडिएट करने देते, तो इस कंडीशन में इंडिया और चाइना के रिलेशंस ख़राब हो जाते हैं ना। तो वी हैव टू यूज़ दैट टाइप ऑफ मैकेनिज्म जिससे कि दोनों ही देशों के, भारत और चाइना के जो रिलेशंस है वो भी ख़राब ना हो और डिप्लोमेसी से इस मैटर को सॉल्व किया जा सके। सो लेट्स सी किस तरीके से इसे सॉल्व किया जा रहा है। द नेक्स्ट न्यूज़ जो है सोशल मीडिया से रिलेटेड है। टिकटॉक जो कि काफ़ी जो है न्यूज़ में रहता है और काफ़ी अपोजिशन भी देखने को मिलता है टिकटॉक के अगेंस्ट, बिकॉज ये जो है चाइनीज़ ऐप है एंड वी आर यूजिंग टू मच इन इंडिया, जो है इसे बहुत ज़्यादा यूज़ किया जा रहा है एंड कहीं ना कहीं इट इज़ नॉट गुड दैट वी आर क्रिएटिंग दीज टाइप ऑफ एटमोसफेयर कि हम सोशल मीडिया से बहुत ज़्यादा जो है स्टिक हो जाते हैं। इससे कहीं ना कहीं हमारी पर्सनल लाइफ और जो विजुअल लाइफ है उसमें थोड़ा सा इफेक्ट देखने को मिलता है। सो वी नीड टू अवॉइड सोशल मीडिया एज मच एज पॉसिबल। ओके, सो बट कई बार ऐसी चीज़ें काफ़ी काम भी आ जाती हैं। असम में जो है एक ज्वेल थीफ को पकड़ने में ये काम आया है। एक महिला है जो कि ऑर्नामेंट्स लेकर के और जहाँ वर्क कर रही थी या और भी कई एरिया से ऑर्नामेंट्स और ज्वेलरीज जो कि काफ़ी महंगे हैं, एक्सपेंसिव थे, उन सबको लेकर और वहाँ से फरार हो गई और फिर उससे पकड़ा गया टिकटॉक पर उन ज्वेलरी को यूज़ करते हुए, है ना। सो इट इज़ गुड दैट कई बार इस तरह के सोशल नेटवर्किंग साइट्स भी हमारे काफ़ी काम आ जाते हैं। द नेक्स्ट इज़ कैन नॉट वेट एंड डिपेंड ऑन गवर्नमेंट एनी मोर, ऐसा कहना है माइग्रेंट वर्कर्स का। दे आर सेइंग दैट स्पेशल ट्रेन्स में जो है हमें जाना है, उसके लिए हमें टिकट्स जो हम बोरोड मनी से टिकट खरीद रहे हैं, बट स्टिल हमारा नंबर नहीं आ रहा है। तो हम उम्मीद करते हैं जल्दी ही हमारा नंबर आए और हमें इसके लिए एक्शंस लेना होगा, क्योंकि हम अच्छा इवन गवर्नमेंट जो है फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करवा रही है, जिनके पास अमाउंट नहीं है या फैसिलिटी नहीं है टिकट खरीदने की उसको गवर्नमेंट दे रही है। बट द माइग्रेंट्स आर सेइंग कि अगर हम गवर्नमेंट की वेट करते हैं, गवर्नमेंट एक्शंस की, तो फिर हम लोग यहीं रह जाएंगे। इवन वी कैन से गवर्नमेंट के ऊपर हम डिपेंड नहीं रह सकते, उसकी और ज़्यादा वेट नहीं कर सकते, इसलिए लोग मनी को बोरो करके और अपने नेबर्स से या अन्य जो है लोगों से मनी बोरो करके और अपने वर्क जो सॉरी अपने जो नेटिव्स हैं, अपने जो होम टाउन्स हैं वहाँ पर जा रहे हैं। ओके, सो ये भी एक देखिए, लेकिन ये है कि कहीं ना कहीं इससे सोशल डिस्टेंसिंग या अन्य दूसरे नॉर्म्स जो है वो या अन्य दूसरे जो जो इम्पॉर्टेंट मेजर्स है वो कहीं ना कहीं ब्रेक होते हैं। बट स्टिल अगर इस तरह के सिचुएशंस क्रिएट होते हैं तो सरकार की ज़रूरत है कि उन क्षेत्रों में वो कार्य करे, ठीक है। सो द नेक्स्ट इज़ ट्री प्लांटेशन पॉलिसी में गेट कैबिनेट नॉट सून, या इट इज़ नॉट अ बिग न्यूज़ एट ऑल। हेयर द नेक्स्ट न्यूज़, लेट्स गो फॉर इट।
दिल्ली गवर्नमेंट, इट इज़ अबाउट दिल्ली। दिल्ली में 1,163 न्यू केसेस दर्ज किए गए हैं और 18 डेथ्स जो है फाइल की गई है। बट मैं आपको बता दूं कि दिल्ली गवर्नमेंट इज़ सेइंग दैट दे आर टेकिंग द इम्पॉर्टेंट मेजर्स, वो सारे इम्पॉर्टेंट मेजर्स फॉलो कर रहे हैं। जितने भी इम्पॉर्टेंट मेजर्स हो सकते हैं वो सरकार वहाँ पे इस्तेमाल कर रही है, उनको फॉलो करते हुए चल रही है। और सरकार का ये कहना है, अरविंद केजरीवाल जो सीएम है दिल्ली के, उनका ये कहना है कि हमें अभी बहुत ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि हम पेंडेमिक से काफ़ी आगे हैं, हम कोविड-19 को बीट कर चुके हैं और उससे काफ़ी आगे हैं। सो लेट्स सी उनका ये जो स्टेटमेंट है ये किस हद तक पॉजिटिविटी लेकर आता है लोगों में, और जो आक्रोश है लोगों के अंदर उसे कैसे शांत करता है, और कैसे सरकार अपने आप को प्रूव करती है। ठीक है, नागालैंड गवर्नर टोल टू डिफर डिलिमिटेशन प्रोसेस, डिलिमिटेशन प्रोसेस को डिफर करने की बात जो है, ये जो इन्फॉर्मेशन है नागालैंड गवर्नमेंट को दी गई है। एंड डू इट आफ्टर पीस प्रोसेस इज कंक्लूडेड, पीस प्रोसेस होने के बाद में इसको किया जाना चाहिए। ठीक है, पंजाब के अंदर ऑलरेडी कोविड-19 के चलते लॉकडाउन को एक्सटेंड कर दिया है, 30 जून तक कर दिया गया है एक्सटेंड लॉकडाउन को, क्योंकि काफ़ी केसेस वहाँ पर भी दर्ज किए जा रहे हैं और सेंटर की गाइडलाइन को फॉलो करते हुए, ये बात वहाँ के सीएम ने कही है कि हम लोगों ने सेंटर की गाइडलाइन को फॉलो करते हुए लॉकडाउन को एक्सटेंड कर दिया है 30 जून तक। ठीक है, और इसके अलावा जो नेक्स्ट न्यूज़ है, हाउ एग्ज़ाम्स होल्ड एग्ज़ाम्स बट मेक श्योर स्टूडेंट्स आर सेफ, ऐसा कहना है ठाकरे का। और उनका ये महाराष्ट्र के सीएम जो है उद्धव ठाकरे, उनका ये कहना है कि आप एग्ज़ाम्स लीजिए, एग्ज़ाम्स कंटिन्यू कीजिए, कंप्लीट कीजिए, जो बोर्ड एग्ज़ाम्स हैं उनको कंप्लीट कीजिए, बट स्टिल आपको ये ध्यान में रखना होगा कि कैसे स्टूडेंट्स सेफ हों, सोशल डिस्टेंसिंग या अदर नॉर्म्स को फॉलो करते हुए एग्ज़ाम्स होने चाहिए और इससे रिलेटेड कोई भी लापरवाही नहीं बरती जाएगी। इसके अलावा अगर पॉसिबल हो तो टेक्नोलॉजी को भी यूज़ करेंगे हम इन क्राइसिस के दौर में, इन सारे एग्ज़ाम या अन्य इस तरह की प्रॉब्लम्स को ओवरकम करने के लिए। ठीक है, अब ये कहना है कांग्रेस का कि गुजरात जो है, गुजरात की सरकार वो हमारे अपने यहाँ पे गुजरात में जो नंबर ऑफ़ केसेस है, एक्चुअल नंबर ऑफ़ केसेस, उसे छुपा रही है। सो हालांकि ये कहीं किसी भी एंगल से कोई ऑथेंटिक बात या कोई सेंसिबल बात नहीं लगती कि कोई भी जो राज्य है वो अपनी ही, कोई भी ऐसा स्टेट जो अपनी ही नंबर ऑफ़ केसेस को छुपाएगा, वो भी मैक्सिमम नंबर ऑफ़ केसेस अगर देखे जाते हैं, क्योंकि ये जो ब्लेम हो रहा है वो ये हो रहा है कि जो नंबर ऑफ़ केसेस है वो ज़्यादा है लेकिन शो कम किया जा रहा है। तो अगर ऐसा कुछ होता है तो कोई भी जो स्टेट है वो अपनी केसेस क्यों छुपाएगा, डेफिनेटली इट इज़ नॉट प्रैक्टिकली नॉट अ गुड स्टेटमेंट, बट सी हो सकता है कि जो है इस तरह के पॉलिटिकल व्यूज़ आना, इट मीन्स कहीं ना कहीं हो सकता है ऐसी पॉसिबिलिटी भी हो, बट स्टिल ऐसा जो गुजरात सरकार का कहना है कि इस पर हमें नहीं लगता कि हमें कोई क्लैरिफिकेशन देने की ज़रूरत है, बिकॉज इट इज़ नॉट अ फैक्ट। ओके, एंड हेयर द नेक्स्ट इज़ गोवा प्लानिंग टू ब्रिंग बैक अप्रूव्ड ट्रेवल पास सिस्टम। गोवा की ये प्लानिंग चल रही है कि गोवा में फिर से नॉर्मल सी लाने की कोशिश की जाए, और जो ट्रेवल पास सिस्टम के बेसिस पर, जो कि अप्रूव्ड पास होगा, उस पास के बेसिस के सिस्टम पर वापस से हम लोग जो है जर्नीज़ और सब कुछ स्टार्ट करेंगे, और ये सारा जो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को ध्यान में रखते हुए, इस तरह का इम्पॉर्टेंट हेल्थ मेजर्स को फॉलो करते हुए और गाइडलाइंस को फॉलो करते हुए, हम एक प्रॉपर दायरे के अंदर इस सारी कार्यवाही को करेंगे। ठीक है, सो या इट इज़ कंपल्सरी, बिकॉज गोवा एक ऐसी सिटी है, या हम कह सकते हैं एक ऐसी जगह है जो अपने आप में मैक्सिमम नंबर ऑफ जो ट्रैवलर्स जो है उसी पर उसका सारा सब कुछ चलता है, सारी इकोनॉमी जो है गोवा की वो बेस्ड है वहाँ पे टूरिज्म पर। अब टूरिज्म ही पूरी तरीके से बंद है, तो इस बेसिस पर गोवा ने डिसीज़न लिया है कि हम टूरिज्म को स्टार्ट करेंगे, हम नॉर्मलसी लाने की कोशिश करेंगे, लेकिन ट्रैवल पास के बेसिस पर। ठीक है, द नेक्स्ट न्यूज़ इज़ 7 एयर इंडिया स्टाफ अमंग 58 केसेज इन केरला। केरला के अंदर 58 केसेज दर्ज किए गए हैं कोविड-19 के, उसमें से 7 जो है वो एयर इंडिया का स्टाफ है।
इट मीन्स देखिए अभी फिलहाल मैं आपको बता देती हूँ, लास्ट फ्यू बिफोर फ्यू डेज, इवन आई कैन से मे फर्स्ट जो है वीक, इवन 10-15 डेज के तहत कोई केसेस नहीं थे केरला के अंदर. बट आफ्टर दी माइग्रेंट्स के आने के बाद, जो माइग्रेंट्स लाए गए थे बाहर से, उनके आने के बाद में काफ़ी सारे केसेस सामने आ रहे हैं. डे बाई डे केसेस कंटिन्यू क्लियर हो रहे हैं, सामने आ रहे हैं. 58 केसेस जो है केरला में देखने को मिले हैं, जिसमें से 7 तो एयर इंडिया का स्टाफ ही है. तो मैं आपको बता दूँ, एयर इंडिया का स्टाफ होने का रीज़न है माइग्रेंट्स को लेकर आना. सो इस वजह से इतने केसेस जो है बाहर आए हैं. और उसमें से मैं आपको बता, उसके अलावा तेलंगाना में 6 लोगों की अब तक मृत्यु हो चुकी है. आंध्र प्रदेश के अंदर 131 केसेस ऐड किए गए हैं. अदर देन दिस, कर्नाटका टेली गोज अप बाय 141. ओके, सो इट मींस कंटिन्यूसली जो है ये सारी चीज़ें, ये सारे केसेस बढ़ते चले जा रहे हैं. द नेक्स्ट इज रेस्ट्रिक्शंस ईज्ड, मॉल्स रिलीजियस प्लेसेस टू ओपन. मॉल्स और रिलीजियस प्लेसेस को ओपन किया जा रहा है, लेकिन उसके लिए कुछ रेस्ट्रिक्शंस जो है इम्पोज करना बहुत ज़रूरी है कि किस तरीके से वहाँ पर ये सारी चीज़ें फॉलो होगी. हालांकि सरकार के पास वक्त है, अभी 8th of June से ये चीज़ स्टार्ट होगी, तो उससे पहले सरकार इंपॉर्टेंट मेजर्स को फॉलो कर सकती है, गाइडलाइन जारी कर सकती है. ठीक है, एंड लेट्स सी द नेक्स्ट न्यूज़ अबाउट इट. नेक्स्ट न्यूज़ जो है, एवरी नाइट ऑन फेसबुक इट इज़ रेनिंग मेलोडीज़. एवरी नाइट ऑन फेसबुक, फेसबुक पर रेनिंग मेलोडीज़ के बारे में बताया है. द प्लेबैक सिंगर्स एसोसिएशंस हैज़ बीन ऑर्गेनाइजिंग शोज टू रेज फंड्स रेज करने के लिए, जिससे कि COVID-19 के लोगों को बचाया जा सके. उसके लिए प्लेबैक सिंगर्स जो है वो एक उन्होंने ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिला है सोशल मीडिया पर. उनका ये ऑर्गेनाइजेशन जो है फंड रेज करने का कार्य करता है. ये सारे प्लेबैक सिंगर्स हैं. 60 डेज है का टारगेट बनाया गया है, और 60 प्लेबैक सिंगर्स हैं जो कि जो है नाइट रेनिंग मेलोडीज़ के साथ में जो है एवरी नाइट फेसबुक पर इस तरह का लाइव सेशन देखने को मिलता है, जिसमें वो फंड रेज करने के लिए परफॉर्म कर रहे हैं. ठीक है, सो पॉसिबली इट विल बी अ गुड इनिशिएटिव. एक नया इनिशिएटिव है, एक नया इनोवेटिव आइडिया है ये. ठीक है, सो लेट्स सी हाउ इट विल वर्क एंड हाउ वी विल गेट अ पॉजिटिव फंड्स फ्रॉम दीज टाइप ऑफ एक्टिविटीज. ओके, एंड लेट्स सी द नेक्स्ट न्यूज़. पीएम केयर्स नॉट विद इन द एम्बिट ऑफ आरटीआई एक्ट. फंड इज नॉट पब्लिक अथॉरिटी सेज रिप्लाई. देखिए मैं आपको बता देती हूँ, पीएमओ दैट इज़ प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस के ऊपर जो है प्राइम मिनिस्टर्स फंड जो है उसके बेसिस पर पीएमओ से, प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस से डिमांड की गई थी अपोजिशंस और अन्य लोगों द्वारा कि पीएमओ जो प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस है वो हमें प्रोवाइड करवाएगा इन्फॉर्मेशन अबाउट पीएमएफ, मतलब प्राइम मिनिस्टर फंड में जो मनी कलेक्ट किया गया है आम जन से, उन सारे पैसों की इन्फॉर्मेशन जो है वो प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस से आम जन को प्रोवाइड की जाए, क्योंकि उन्हीं के द्वारा एकत्रित किया गया पैसा है, उन्हीं के द्वारा दिया गया पैसा है, तो उन्हें ये जानने का अधिकार है कि वो पैसा कहाँ गया, कैसे गया, कैसे मैनेज हुआ. तो इस संदर्भ में प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस से रिप्लाई आया है कि पीएम केयर्स के लिए जो पैसा इकट्ठा किया गया था, पीएम केयर्स जो है वो आरटीआई एक्ट के तहत नहीं आता है. आरटीआई इट मींस राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट के तहत नहीं आता है, इसलिए इसकी इन्फॉर्मेशन पब्लिकली प्रोवाइड करवाना पब्लिक अथॉरिटीज़ जो है नहीं है फंड, और इसलिए ये पब्लिकली इस तरह की इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाना ज़रूरी नहीं समझा जाता है. ठीक है, एंड उसके बाद भी देखिए, पीएम केयर्स फंड टेलिंग ऑन आरटीआई एप्लीकेशन दैट द फंड इज़ नॉट अ पब्लिक अथॉरिटी एंड विद इन द एम्बिट ऑफ आरटीआई. आरटीआई एक्ट 2005 के तहत जो आते हैं, जो दायरा बनाया गया है, एम्बिट आता है, उसके तहत पीएम केयर्स जो है वो नहीं आता है, क्योंकि पीएम केयर्स इज़ जस्ट एन एरिया जो कि रिसेंटली COVID-19 से निपटने के लिए बनाया गया है. ठीक है, और मैं आपको बता दूँ, इसके अपोजिशन में काफ़ी डिमांड की जा रही थी. आरटीआई फाइल किया था एक लॉ स्टूडेंट ने, दैट इज श्री हर्ष
कंदुकुरी, उसने जो है आरटीआई फाइल किया था 1 अप्रैल को, और ये पूछा था कि जो पैसा गवर्नमेंट को प्रोवाइड करवाया गया है वो उसके बारे में जो है नोटिफिकेशन या सर्कुलर जारी करे, या जो उन्होंने जो भी क्रिएशन किए हैं या ऑपरेशंस जो चलाए हैं उन सब की इंफॉर्मेशन जो है वो हमें जारी करवाई जाए, मतलब आम जन तक पहुँचाई जाए विद थ्रू नोटिफिकेशन और ऑर्डर्स, और गवर्नमेंट जितने भी ऑर्डर या नोटिफिकेशन जारी करते हैं उसके द्वारा, या गवर्नमेंट जो है एडवर्टाइजिंग के थ्रू या न्यूज़पेपर्स के थ्रू जो है हमें ये सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाए, तभी उसके रिप्लाई में जो पीएमओ है, उन पीएम ऑफिस है, उन्होंने ये रिप्लाई किया है कि आरटीआई एक्ट के तहत नहीं आता है पीएम केयर्स, इसलिए वी आर नॉट गोइंग टू प्रोवाइड एनी टाइप ऑफ इन्फॉर्मेशन एट ऑल. ओके, पॉसिबली इट इज़ अ फैक्ट कि हाँ ये आरटीआई के तहत नहीं आता है. सो लेट्स सी व्हाट विल बी द अदर स्टेटमेंट रिगार्डिंग दिस. ओके, इट स्टेट्स यूटीज येट टू लिफ्ट फूड ग्रीन्स, सेंटर आस्क फॉर लिस्ट ऑफ बेनिफिशियरीज बाय जुलाई 15 तक. बेनिफिशियरीज कौन कौन हैं, जिन लोगों को जो बेनिफिट किन किन लोगों को मिलना चाहिए, लिस्ट ऑफ बेनिफिशियरीज जो है और उस उन सारे लोगों का जो जो लिस्ट है या जो उनका नेम की जो लिस्ट है या वो सारी चीज़ें सेंटर को प्रोवाइड करवानी है. 8 स्टेट्स ऐसे हैं, यूटीज ऐसे हैं जहाँ अभी भी जो है फूड ग्रीन्स प्रोवाइड नहीं हुए हैं. सो लेट्स सी व्हाट विल बी दी अनदर एक्शन. द 8 स्टेट्स हैव सो फार नॉट लिफ्टेड एनी फूड ग्रेन्स लोकेटेड टू दी सेंटर अंडर द आत्मनिर्भर भारत पैकेज. आत्मनिर्भर भारत पैकेज के तहत जो फूड ग्रेन्स प्रोवाइड करवाए गए हैं तो उसके तहत किस इन 8 स्टेट्स के अंदर किसी को भी लाभ नहीं मिला है. सो उसी के ऊपर जो है, माइग्रेंट्स हु आर नॉट कवर्ड अंडर द फूड सिक्योरिटी एक्ट फॉर द नेक्स्ट 2 मंथ्स, अगले 2 महीने के तहत, अगले 2 महीने के अंदर उन सारे माइग्रेंट्स को भी सम्मिलित किया जाना चाहिए था, या उन्हें फूड ग्रेन से रिलेटेड जो पॉसिबिलिटीज है वो प्रोवाइड होनी चाहिए थी जहाँ पे नीड है. सो वो सप्लाई नहीं हो पाई है, उसी के तहत जो है ये वर्क किया जा रहा है कि 15 जुलाई तक बेनिफिशियरी की लिस्ट मांगी है सेंटर ने, उसके बेसिस पर उन्हें ये प्रोवाइड करवाया जाएगा. ठीक है, दिल्ली हाई कोर्ट रैप्स टेलीग्राम ऑन जागरण ई पेपर रो. ठीक है, ये ओके ठीक है, कहीं ना कहीं कुछ इंपॉर्टेंट हो सकता है. मिनिस्ट्री हाईलाइट्स वंदे भारत. वंदे भारत को हाईलाइट किया है मिनिस्ट्री ने. इट लिस्ट्स इंडियाज रिस्पॉन्स टू COVID-19 क्राइसिस अमंग द अचीवमेंट्स इन 1 ईयर, हाईलाइटिंग इंडियाज रिस्पॉन्स टू द COVID-19 पेंडेमिक वर्ल्ड वाइड एट द टॉप ऑफ इट्स लिस्ट ऑफ अचीवमेंट्स इन द फर्स्ट ईयर ऑफ द NDA गवर्नमेंट्स second term. The external minister affairs ministry on Saturday said India had played a leading role globally. India ne globally jo hai leading role play kiya hai apna. And a document released on Saturday ko ek document release kiya gaya hai, comes a week few weeks ahead of India's election. India mein election ke kuch hafton pehle hi, और ये नोट जो है जारी किया गया, डॉक्यूमेंट जारी किया गया है. एंड इलेक्शन ऑफ द नॉन परमानेंट सीट ऑफ द यूएन सिक्योरिटी काउंसिल. यूएन सिक्योरिटी काउंसिल 2021-22 के तहत जो नॉन परमानेंट सीट है उसके तहत डॉक्यूमेंट जारी किया जाएगा. ठीक है, सैटरडे को ये डॉक्यूमेंट रिलीज होगा. ठीक है, सो ठीक है, द नेक्स्ट न्यूज इज़ ओके, इंडियाज रिकवरी रेट इम्प्रूव टू 47%. इंडिया की जो रिकवरी रेट है वो इम्प्रूव हुई है करीब 47% तक, और जो डेथ रेट्स हैं वो कहीं ना कहीं डेथ कम हुई है, बट स्टिल केसेस कंटिन्यूज बढ़ते चले जा रहे हैं जो कि हमारे लिए एक टेंशन क्रिएट करता है. ठीक है, द नेक्स्ट न्यूज इज या वेयर इट इज़ अबाउट लोकस्ट अटैक. कैन कोरोना वायरस स्प्रेड थ्रू एयरबोर्न ट्रांसमिशन ऑफ एरोसोल. ये जो है ये एक आर्टिकल है, ये एक क्वेश्चन मार्क खड़ा करता है हमारे दिमाग में कि क्या कोरोना वायरस जो है वो एरोसोल्स ट्रांसमिशन जो है, एयरबोर्न के एरोसोल्स ट्रांसमिशन, मतलब जब हम बोलते हैं तो स्प्रे टाइप जो हमारे ब्रीथ के साथ में जो ड्रॉपलेट्स स्प्रेड होते हैं जो कुछ जिनकी लाइफ टाइम कुछ सेकेंड्स का होता है, क्या इनसे भी कोरोना वायरस स्प्रेड हो सकता है. आई मीन स्नीजिंग, टचिंग एंड टच करने से, या फिर जो है इन सारी चीज़ों से, टच करने से, या आई कैन से कि काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें बताई गई है जिससे स्नीज करने से और इन सारी चीज़ों से जो है
कफ से, बोलने से जो है ये स्प्रेड होते हुए देखा गया है कोरोना वायरस। तो क्या ये जो हम बोलते हैं उससे जो ये स्प्रे टाइप जो पार्टिकल्स निकलते हैं जो हवा में फैल जाते हैं, क्या उनसे भी कोरोना वायरस स्प्रेड होता है? इसके ऊपर स्टडी की जा रही है और ऐसा पता लगाया जा रहा है कि क्या ये जो साइज डिस्ट्रीब्यूशन है इन ड्रॉपलेट्स का उनके बेसिस पे, या ट्रैवलिंग डिस्टेंस, ट्रैवल डिस्टेंस के बेसिस पे, या वेलोसिटी जो है ड्रॉपलेट्स की उस बेसिस पर जब इंसान को कफ है या कफ या जब बोलने पे कफ जो है आउट एक्सर्ट हो रहा है उस बेसिस पे क्या जो ड्रॉपलेट्स फैल रही है उससे कोरोना वायरस के ट्रांसमिशन की जो संभावना है। तो इस तरह का क्वेश्चन जो है बताया यहाँ पे पुटअप किया गया है। बट मैं आपको बता दूँ, आप इसको जब रीड करेंगे तो इसके आंसर के तौर पे ये पता चलेगा कि साइज़ के बेसिस पे ड्रॉपलेट क्या साइज़ के हैं उस बेसिस पे, या फिर हवा के अंदर कितना जो है हो रहा है स्प्रेड किस हद तक, या कितने साइज़ के बेसिस पर ड्रॉपलेट्स की फ्रीक्वेंसी के बेसिस पर कितना स्प्रेड हो रहा है, या फिर जो एरोसोल्स है उसकी वायबिलिटी के बेसिस पर इसके ट्रांसमिशन की संभावना बनती है। ठीक है, ये जो जारी किया गया है ये WHO द्वारा जो जारी किया गया है इन्फॉर्मेशन। सो जब आप इसको करेंगे, रीड करेंगे, यू विल गेट एवरीथिंग व्हाट इज़ इन योर माइंड। द नेक्स्ट इज़ मोनोक्लोनल एंटीबॉडी टू ब्लॉक कोरोना वायरस इन्फेक्शन आइडेंटिफाइड। जो कोरोना वायरस इन्फेक्शन है उसको ब्लॉक करने के लिए एंटीबॉडी के तौर पे मोनोक्लोनल जो है एंटीबॉडी का इस्तेमाल किया जाएगा, ये ऐसा आइडेंटिफाई किया गया है। उस टीम ने, द टीम हैड आइसोलेटेड द सार्स वायरस ड्यूरिंग द आउटब्रेक ऑफ 2002 के आउटब्रेक के तहत उन्होंने जो सार्स जो है उस वायरस को आइसोलेट कर दिया, एंड उसी के बेसिस पे ये इन्फॉर्मेशन दी है। व्हेन द न्यूज़ ऑफ द पेंडेमिक रीच अ टीम, एक टीम के पास जब ये इन्फॉर्मेशन पहुँचे कि ये पेंडेमिक स्प्रेड हो रहा है, जो रिसर्चर्स टीम जो कि नीदरलैंड में है उनके पास जब ये इन्फॉर्मेशन पहुँची तो उनका जो फर्स्ट रिएक्शन था वो था पीछे जाकर देखने का। मतलब 2002 में सार्स को जो है उसका वायरस जो है वो फ्रोजन किया गया था, एंटीबॉडी फ्रोजन एंटीबॉडीज दैट रिकॉग्नाइज द 2002 सिवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम। मतलब सार्स कोविड-19 जो है वो ऑलरेडी उस समय 2002 के अंदर देखा गया था, है ना, जिसे उन्होंने 2000 में स्टोर किया था आउटब्रेक के दौरान। एंड सरप्राइजिंगली वन ऑफ द एंटीबॉडीज है वॉज फाउंड टू recognize the infection due to the novel coronavirus SARS-CoV-19-2. Further study shows that it can help block infection in cultured human cells. Basically क्या है, देखिए जो ये जो यहाँ पर जो infection को फैलने से रोकने के लिए जो antibody reserve किए गए थे, ये basically 2000 के अंदर इस तरह के जो antibodies हैं, 2000 में जब इस तरह का outbreak हुआ था, 2002 में जो है virus को करने के लिए, रोकने के लिए एंटीबॉडीज क्रिएट की गई थी और उनके एंटीबॉडीज को जो है रिजर्व किया गया था। तो लकीली जब ये आउटब्रेक आया तो नीदरलैंड की उस रिसर्च टीम में जब पीछे जाके देखा और उस एंटीबॉडी को यूज़ लिया तो पता चला कि एक ऐसी एंटीबॉडी है उन एंटीबॉडीज़ में से जिसे इस्तेमाल करने से हमारे शरीर में कोविड-19 से होने वाले जो इन्फेक्शन है, जो हमारे ऑर्गन्स पे, हमारे ह्यूमन बॉडी के ऊपर बेसिकली उसका जो इन्फेक्शन है कोविड-19 का, उसे रोक सकता है। ऐसा नहीं कहा गया है कि ये कोविड-19 को ही ख़त्म करता है, ये वायरस को ख़त्म नहीं करता, इस वायरस से होने वाले ह्यूमन बॉडी पर, ह्यूमन ऑर्गन्स जो है उन पर होने वाले प्रभावों को रोकता है। सो पॉसिबली देखते हैं कि ये एंटीबॉडी किस हद तक काम आता है और कैसे इसे मार्केट में लाया जाता है, कैसे नीदरलैंड की ये जो टीम है ये इसे बाहर लाने का काम करती है। द नेक्स्ट न्यूज़ इज़ Why is locust surge posing a threat to agriculture in India? इंडिया में एग्रीकल्चर के लिए, एग्रीकल्चर के सामने, या हम कह सकते हैं एग्रीकल्चर के लिए एक सबसे बड़ा थ्रेट बनकर क्यों लोकस्ट सर्ज जो है, लोकस्ट जो है वो सबसे बड़ा जो थ्रेट बनकर क्यों सामने आया है? तो देखिए बेसिकली ये अटैक क्यों हुआ, इस साल कैसे हुआ, ये सारी चीज़ें यहाँ पे बताई गई है। बट मैं आपको इन शॉर्ट बता देती हूँ, मैंने आपको पहले ही बताया है कि ये एक ऐसा अटैक होता है जिसमें लोकस्ट जो है वो पाकिस्तान के एरिया से, बॉर्डर एरिया से, डेजर्ट एरिया से होते हुए राजस्थान, गुजरात, MP, इन सारे क्षेत्रों को अटैक किया है इसने, जिसमें ये एग्रेरियन जो है लोकस्ट कहा जाता है, एग्रेरियन डिज़ास्टर कहते हैं हम इसे, जिसके अंदर लोकस्ट का एक पूरा बंच आता है, काफ़ी बहुत बड़ा लेवल पे जो है लोकस्ट
एक साथ में अटैक करती है किसी भी एग्रीकल्चर या हम कह सकते हैं किसी भी फसल पर, और वो फसल पूरी तरीके से नष्ट करके वहाँ से आगे निकल जाते हैं कुछ ही सेकेंड्स में, कुछ ही मिनट्स में इवन। इतनी जो लंबी मेहनत होती है किसानों की, उसे नष्ट कर दिया जाता है। और जो ये हमें पिछले कई दिनों में जो है, कई सारे ऐसे केसेस जो हैं हमने पिछले कुछ दिनों में न्यूज़पेपर्स में पढ़े हैं और सुने भी हैं कि लोकस्ट ने काफ़ी हद तक नुकसान पहुँचाया है राजस्थान, गुजरात, MP इन सारे एरियाज़ में, और वो आगे बढ़े। ये अब तक का बहुत बड़ा अटैक था। मैं आपको बता देती हूँ कि 1964 से लेकर 1997 तक करीब 13 ऐसे लोकस्ट अटैक देखे गए थे, जिसमें कुछ छोटे थे, कुछ बड़े थे, है ना। इसके अलावा 1997 से लगा के 2010 तक सिर्फ 5 ही आउटब्रेक देखे गए थे जो कि कंट्रोलेबल थे, है ना, जिन्हें कंट्रोल कर लिया गया था। बहुत मैक्सिमम लेवल पर जो है इफ़ेक्ट नहीं देखने को मिला था। लेकिन 2010 से लेके 2018 के बीच में कोई बहुत बड़ा ऐसा रिपोर्ट, लोकस्ट अटैक जो है, लोकस्ट वार्निंग जो है ऑर्गेनाइजेशंस के थ्रू, मतलब जो जोधपुर में इस्टेब्लिश्ड है लोकस्ट वार्निंग ऑर्गेनाइजेशन, दैट इज़ LWO, उसके तहत कोई बहुत बड़ा लोकस्ट अटैक जो है वो दर्ज नहीं किया गया था। लेकिन ये जो अटैक है जो अभी एट प्रेजेंट हम फेस कर रहे हैं, इस 2020 में जो लोकस्ट अटैक हमने फेस किया, ये अब तक का सबसे बड़ा लोकस्ट अटैक है जिसने मैक्सिमम लेवल ऑफ जो है नुकसान पहुंचाया है, मैक्सिमम नंबर पे जो है पूरे एग्रेरियन फील्ड में, या हम कह सकते हैं बहुत बड़ा डिज़ास्टर देखा गया है एग्रेरियन फील्ड में। और अपने आप में एक बहुत नेचुरली इसने काफ़ी नुकसान पहुंचाया है हमारी सारी फसलों को, मतलब लाखों रुपए का नुकसान अब तक हो चुका है ऑलरेडी, है ना। सो काफ़ी मेहनत जो है किसानों की, उसे भी पूरी तरीके से वेन आउट, वाइप आउट कर दिया गया है। और राजस्थान और मध्य प्रदेश में इसका मैक्सिमम असर देखने को मिला, करीब 50,000 हेक्टेयर जो है राजस्थान में और मध्य प्रदेश में इसका इफ़ेक्ट देखने को मिला है, रिकॉर्ड हुआ है। सो पॉसिबली जो ये अटैक है अब इससे ज़्यादा नहीं बढ़ेगा, MP से ज़्यादा उम्मीद करते हैं, लेकिन कुछ कह नहीं सकते, ठीक है। देखते हैं कि इसके ऊपर कैसे इफ़ेक्ट होता है, कब तक ये ख़त्म हो जाता है, कब तक इसका इफ़ेक्ट ख़त्म हो जाता है। ये पॉसिबल है कि जल्दी ही इसका इफ़ेक्ट ख़त्म हो जाए, क्योंकि काफ़ी हद तक इन्होंने नुकसान ऑलरेडी पहुंचा दिया और कई सारे मेजरमेंट जो है स्टेट गवर्नमेंट्स द्वारा, इवन किसानों के खुद के द्वारा फॉलो किए जा रहे हैं। द नेक्स्ट न्यूज़ इज़ मिलिट्री बॉन्डिंग बियॉन्ड बॉर्डर्स, ये बात कही गई है। देखिए, बॉर्डर डिस्प्यूट जो नेपाल के साथ में हमारा चल रहा है, उसमें जो मेजर जो स्पॉटलाइट में है वो है गोरखा रेजिमेंट। गोरखा रेजिमेंट जो है वो अपने आप में शान है इंडिया की, इंडियन नेशनल सिक्योरिटी की एक पिल्लर के रूप में स्तंभ है ये हमारा, और काफ़ी अपने कार्यों कार्यश को लेकर या अपनी लॉयल्टी को लेकर या अपने परफॉर्मेंसेस को लेकर किसी भी बेसिस पर बात करें तो गोरखा रेजिमेंट अपने आप में टॉप पर रहा है आज तक। सो कैसे ये अपने नेपाल के साथ जो इश्यूज है, बॉर्डर इश्यूज है, सोल्जर्स के साथ जो इशू चल रहा है, उसे कैसे सॉर्ट आउट करता है और कैसे जो है, क्योंकि इनके ऊपर एक नज़र रखी जा रही है इस समय कि कैसे ये इस मैटर को सॉर्ट आउट करते हैं, बिकॉज गोरखा रेजिमेंट अपने आप में एक बहुत शान का प्रतीक साबित होता है हमारे लिए, है ना। सो लेट्स सी हाउ दे आर गोइंग टू हैंडल द सिचुएशन। सो आज जितनी इंपॉर्टेंट न्यूज़ हो सकती थी वो हमने कवर कर ली है आज की, जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट बन जाती है वो सारी न्यूज़ ऑलमोस्ट हम कवर कर चुके हैं। बट स्टिल अगर कुछ ऐसी न्यूज़ रह जाती है तो आप उसे बिल्कुल देख लीजिएगा एक बार, जिससे कि सारी आपका जो है क्लियर हो जाएगा। एक जो है ये यहाँ पे बताइए, इलेक्टिव सर्जरी वो पोस्टपोन करने की बात की गई है। लैंसेट रिपोर्ट्स हायर पोस्ट ऑपरेटिव मोर्टेलिटी रेट अमंग COVID-19 पेशेंट। ये देखा गया है कि क्यों इलेक्टिव सर्जरी को पोस्टपोन करने की बात कही गई है, कैसे वो सेफ़ है। तो ये एक आर्टिकल भी आप रीड कर लीजिएगा, जिससे कि आपको जो है पॉसिबल इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी व्हाट इज़ इलेक्टिव सर्जरी एंड कैसे वर्क करता है। अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि इलेक्टिव सर्जरी क्या है एंड कैसे ये वर्क करता है, ठीक है। सो थैंक्स फॉर बीइंग विथ मी, बाय बाय, टेक केयर, हैव अ ग्रेट डे, एंड होप कि आज का एनालिसिस आपको समझ में आया है, और काफ़ी लंबा हुआ है आज का एनालिसिस, बट इट विल बी हेल्पफुल फॉर यू, जिससे कि आपको 1.5-2 घंटे जो 3 घंटे अप्रॉक्स जो न्यूज़पेपर को पढ़ने में लगते हैं वो टाइम बचाया जा सकता है, और ये सारे शॉर्ट नोट्स आप इससे बना सकते हैं। इसके अलावा आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताना नहीं भूलेंगे कि इलेक्टिव सर्जरी क्या है और ये कैसे हमारे लिए सेफ़ है अभी एट प्रेजेंट उसे पोस्टपोन करना, ठीक है।
ये इन्फॉर्मेशन आप मुझे कमेंट सेक्शन में प्रोवाइड करवाएंगे. थैंक्स फॉर बीइंग विद मी. बाय बाय. टेक केयर. हैव अ ग्रेट टाइम अहेड.